उन्होंने बोला क्या शेर भी आ जाता है। बाबा जिंदगी में ना बहुत गम है बाबा। नहीं बैठूंगी। ये देख। खाने में क्या बनाए? ये डलना नहीं चाहिए यूट्यूब में। ये डल गया। जा रहे हैं गाइस अंदर। हाय गाइस, गुड मॉर्निंग। सो एपिसोड 2 एंड हम लोग हैं पंगोट से 4 किलोमीटर ऊपर गौखा में। बहुत सुंदर जगह है यार, बहुत सुंदर जगह है। इफ़ यू डोंट बिलीव मी, तुम खुद जज करो। लुक एट दिस व्यू, जस्ट लुक एट दिस ब्यूटी। और अभी भी हवा चल रही है, इतना प्यारा लग रहा है। एंड टाइम तुम जानोगे, इट्स ओनली 9:27। तो हमको पूरे 12 घंटे लगे यहाँ पहुँचने में ड्यू टू मेनी थिंग्स। लेकिन अंत भला तो सब भला, बहुत खूबसूरत लग रहा है। एंड आई होप एवरी यू गाइज आर एब्सोल्युटली फाइन, डूइंग लवली। एंड लेट मी शो यू द रूम। सो गाइज, दिस इज़ आवर रूम। थोड़ा बहुत बिखरा हुआ है बट ठीक है। ये हमारा अमित भाई बिछे हुए हैं जिंदालाश की तरह। ये और देखो, ये फैमिली रूम होता है, ठीक है। इसमें 4 लोगों का स्पेस होता है यूजुअली। तो एक डबल बेड यहाँ पे, ये सीढ़ियाँ जा रही है ऊपर जो मैंने हथिया लिया है कमरा। एंड ये मैंने ऊपर हथिया हुआ है, ऐसे थोड़ा बिखरा हुआ है बट ठीक है। सो दिस इज़ लाइक दिस। ये खिड़की है और जो ओवरऑल है इट्स लाइक दिस, मतलब इतना ही है जो है, बट इट्स वेरी ब्यूटीफुल, कंफर्टेबल है। पंखे वंखे यहाँ होते नहीं हैं बिकॉज भाई पूरे टाइम यहाँ पे जब बादल होंगे, जो हमारे भाई बंधु नीचे वाले फ्लोर पे रह रहे हैं, उन्होंने बोला भाई थोड़ा धीरे धीरे चला करो, तुम्हारी आवाज़ आती है हमें चलने की भी। मैंने कहा अब तो हो गया भाई जो होना था। सब कहाँ जा रहे हैं आज हम? 3 जगह। आज हम घर जा रहे हैं यार मैं नहीं यार। मेरे घर जाएंगे, तुम्हारे घर जाएंगे, अमित के घर जाएंगे। 3 घर हो गए। कहाँ जा रहे थे हम आज जा रहे हैं एक ट्रैकिंग करके छोटी सी 360 डिग्री व्यू पॉइंट लेंगे। तुम तो जाओगे नहीं। जहाँ पर नहीं मैं जाऊंगा, चल लूंगा आज मैं। हम पूछ लेंगे यहाँ पे 360 मैं बताता हूँ। 360 डिग्री 360 डिग्री व्यू पॉइंट लेने जाएंगे पहले हम। नैना देवी जल, फिर दूसरा देवी है, नहीं वो तीसरा नैना देवी जलकुंड। जलकुंड, वो तीसरा पॉइंट पे है। सेकंड पॉइंट क्या है? किलबिरी बर्ड सेंचुरी। ये तो हम 3 जगह कवर करेंगे। एक जगह, एक ब्लॉग में 3 जगह। सही। अभी हम लोग जा रहे हैं चाय वाय पीने, मॉर्निंग ब्रेकफास्ट, फिर उसके बाद घूमने निकलेंगे, ठीक है। खाना ऑर्डर हो गया गाइस। खाने में हमने कराए हैं बटर टोस्ट, वेज टोस्ट, पराठे और शायद आलू पूरी भी आया। तो मस्त अपना खाएंगे, पार्टी करेंगे, एंजॉय करेंगे। और आप लोग भी हमारे साथ एंजॉय करो व्लॉग देख के। डन है। बाकी अपन लोग की बाइक सी खड़ी है। भाई लोग हम निकलने ही वाले थे, सारे तैयार खड़े हैं यहाँ पे। ये रे मैं भी तैयार बैठा हूँ, ये रहा बैग वैग लगा के। और यहाँ बारिश शुरू हो गई है। रेन गो अवे वाला यार भगवान। गड़ा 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 गड़ा। भाई ये देख रहा है कोई? ये ट्विन सिस्टम SS मोटोकॉप है। और ये जब बजता है, जैसा अभी बज रहा है, आइडल में इसकी ये साउंड है। मेरे को ये बाइक हैंड ओवर करनी पड़ गई थी भैया को कि भाई मेरे से और ये नहीं झेली जा रही है। इतना लाउड था ये, इतना लाउड है ये। मतलब लिटरली जो पट मारता है ना, वो ऐसा पट मारता है कि आप बर्दाश्त नहीं कर सकते हो। जैसा लगता है कोई कट्टा ही चल गया हो। मैंने वैसे कट्टे की आवाज़ सुनी नहीं है, बट इट्स जस्ट एन एजम्पशन। बट ये बहुत प्रिटी लग रहा है, बहुत बढ़िया बढ़िया। चलो निकलते हैं अब। ये एक आवाज़ सुनो इसकी। मेरी गाड़ी में पेट्रोल नहीं है, लेकिन मैंने कहा भाई वार्म अप इज़ मोर इम्पोर्टेंट देन पेट्रोल। देखी जाएगी अब।
भाई यार रोड देखो, माउंटेन्स देखो, इतना हरा भरा माउंटेन भाई, कितने सालों बाद देखा है। इतना ट्रैवल कर लिया तो भी नहीं देखे, पता है, इतने हरे भरे माउंटेन्स। इतना प्यारा माउंटेन है यार, मज़ा आ गया। एंड दैट टू, ये तो है ही है, ओस जो है ना, ये जो फॉग है इतनी प्यारी लग रही है भाई, इतनी प्यारी। ओह गॉड, ऊपर से हल्की हल्की ड्रिजलिंग भी हो रही है। आई छीक दिया, पानी था। ढलान पे ना डर ज़्यादा लगता है। ओह गॉड, और ऊपर से रोड अच्छी हो ना तो टेंशन नहीं होती। देखो कितनी ख़राब रोड है, और गीली भी है, सोने पे सुहागा, स्लश भी है। ओह डर लग रहा है, मज़ा आ रहा है। डर तो नहीं लग रहा लेकिन मज़ा आ रहा है। देखो पेड़ कितने ब्यूटीफुल लग रहे हैं। मिल गए अपने भाई लोग, छोड़ जाते हैं मुझे, ये देख लो, शिकायत कर रहा हूँ, शिकायत। पहाड़ हमारे लेफ्ट में था, नाउ पहाड़ इज़ ऑन द राइट। सो एक पहाड़ से दूसरे पहाड़ अभी हम आए हैं। लुक एट दिस व्यू भाई, कुछ भी कहो, GT है मैन। GT इज़ ट्रू लव, एंड इट इज़ नॉट अबाउट ट्रू लव, इट्स लाइक अबाउट कंफर्ट, सो कंफर्टेबल। हम तो रुक गए। अमित भाई ने बोला मुझे जाने दो, मतलब आप आगे निकल जाओ। मैंने कहा ओके। वो अपने पेस से आते हैं ना, सही है, सबका अपना पेस होता है। बस वही वाला सीन है। हेलो क्यूटीज, वीडियो बन रही है गाइस, वीडियो सामने देखो। ये कहता है भाई, ये देखो व्लॉगर की वाइफ, हिम्मत देखो भाई इस जगह पे भी जहाँ आदमी सीधे बैठने में डरता है, भाई ये रिकॉर्ड कर रही है भाई। क्लासिक, अमेजिंग अमेजिंग। ओई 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 ओई, मस्त है। चढ़ाई आ गई, वो भी ऊपर खाबड़ पे। कैसे चढ़ती है यार एक्सप्रेस, देखो ना कैसे चढ़ता है, ऐसे चढ़ जाती है, बस चढ़ गई। देख रहे हो, ये होते हैं टायर ऑफ रोड वाले जो होते हैं ना, बहुत अच्छी ग्रिप देते हैं इन सब चीज़ों पे। मेरे रोड वाले हैं तो ठीक है, दिक्कत तो होती है मुझे, लेकिन ठीक है, अब इतने साल एक बाइक के साथ हो जाते हैं ना जब आपको, और सेम टायर के साथ, मतलब मैं हर बार एक ही टायर लगाता हूँ, तो कहीं ना कहीं कंफर्ट लेवल आपको आ जाता है कि ये ऐसे बिहेव करेगा, ये ऐसे बिहेव करेगा, सब चीज़ें हैं, एक्सपीरियंस आ जाता है। इसलिए मैं ज़्यादातर एक टायर्स के साथ एक्सपेरिमेंट करता नहीं अपने, वन ऑफ द रीजंस। और मेरे चारों तरफ कोहरा ही कोहरा। 100-200 रुपये ज़्यादा ले लो, और नीचे मत उतार रहा हूँ, फाइन। गाइस, नैना देवी हिमालयन बर्ड सेंचुरी पे, वेलकम टू बायोडाइवर्सिटी ट्रेल। और डू ड्रोन्स दोनों हैं यहाँ पे, बहुत सारी बाइक्स ऑलरेडी खड़ी हुई हैं, और अब हम अभी अपनी खड़ी करेंगे तरीके से। जय प्रभु। अगर हम बहुत साइलेंट रहेंगे ना तो हमको आवाज़ सुनाई देगी पानी की और नेचर की। और ये यहाँ से ट्रेल शुरू होता है, ट्रैक शुरू होता है, ट्रैक हमारा ट्रेल है भाई, ट्रेल कर लो, ट्रेल पे ट्रैक कर लेंगे, घर की बात है हमारी। तो कितना ब्यूटीफुल लग रहा है भाई ये। 5 मिनट के बाद पूछूंगा तेरे से ब्यूटीफुल है या नहीं। अरे मैं चल लूँगा आज, अलग ही फील है भाई। और ये चढ़े जा रहे हैं हम लोग, एंड आई डोंट नो कितने टाइम तक ऐसे चलने में, वहाँ पे 5 किलोमीटर लिखा हुआ था। अब हम लोग कितना चढ़ेंगे या आधे में वापस आ जाएंगे। और मेरे को इस बार बोला गया है कि चढ़ना है,
अरे मैं चढ़ जाता हूँ, ये खामा का मुझे बदनाम कर रखा है, चढ़ जाऊँगा मैं, टेंशन मत लो तुम, टेंशन में तुम फील होगे भाई लोग, टेंशन नहीं है, मैं चढ़ जाऊँगा। जवानी का जोश दोनों भाइयों का। और फिर आता हूँ मैं जो थक गया, फिर आते हैं लेजी पीपाल। यहाँ पे एक बाबा थे, हमारे पूर्वज है कोई। अच्छा वो यहाँ पे लगा के ध्यान लगाते रहे, यहाँ उनकी बंदी बैठती थी। अच्छा, यहाँ उनकी बंदी बैठी। क्या लगा के ध्यान लगाते थे? अरे वो शर्मा क्यों है बताइए भाई वो माल फूक के ध्यान लगाते थे भाई, वो झूठ के बोले भाई, अब हैं ज़्यादा परदादा थे हमारे वो। भाई पहाड़ों पे आदमी संत बनने ही आता है, और कैसे। अरे यहाँ पे छुई में मिलेगी ये डलना नहीं चाहिए यूट्यूब में, ये दल गया। यहाँ सबका सेल्फ डाउट हो रहा है कि हमें ऊपर और जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए। मैं क्या बताता हूँ क्यों। ये देखो ये जगह, ये चढ़ रहे हैं हम, और ये पूरा कोहरा, चारों तरफ कोहरा भाई साहब। गाइस मुझे अभी सूत्रा सा पता लगा है, सूत्रा हमारे नाडी नूब है, उन्होंने बोला है कि यहाँ शेर भी आ जाता है। तो हम लोग पता नहीं बुला रहे हैं या, क्योंकि हम आवाज़ें निकाल के देख रहे हैं, एको होती नहीं होती। वो भाई इतना टाइम बाद आवाज़ देखी है, एको होती हुई मैंने। क्यों है हम ऐसे, लेकिन मज़ा आ रहा है। चढ़े जा रहे हैं, मैं कह रहा हूँ उतरेंगे कैसे, चढ़ तो रहे हैं, हद हो गई। एक ये था मैं जादू सा बना हुआ नीले रंग में भाई, मेरे को नहीं पता था रेनकोट ऐसा लगेगा यार, हद हो गई। बारिश शुरू हो गई है। दिस इज़ द प्लेस जिसके लिए हम इतनी दूर आए हैं। हाँ पूरा भीग चुका मैं पसीने में। हाँ एंड वो रहा मंदिर ऊपर देखो, रास्ता मंदिर। जा रहे हैं गाइस मंदिर, एंड फिर वहाँ से आपको व्यू दिखाते हैं मंदिर की एंट्रेंस। ओम नमः शिवाय। ये व्यू है यार, ये देखो, ये बड़ा व्यू है, इतना प्यारा हवा चल रही है, थकान तो मिट गई। तो भाई डिस्कशन यही हो रहा है कि क्या फायदा है तो ऊपर आने का जब हमको यही देखना था। तो भाई दिख ही नहीं रहा भाई, आदमी वो आगे चले गए, वो भी नहीं दिख रहे हैं, कोई नहीं दिख रहा है भाई, कोई नहीं दिख रहा। वो देखो भाई लोग नीचे उतरना शुरू कर दिया है। ये खाई है, ये रास्ता है, और ये मेरे दोस्त हैं। गाइस ये व्यू देखो यार, अभी खुलना शुरू हुआ है थोड़ा बहुत मौसम। लुक एट दोस क्लाउड्स, सो ब्यूटीफुल। यहाँ से क्लाउड्स पार हो रहे हैं हमारे साथ में, और ये क्लाउड्स में बीच में से गैप कितना ब्यूटीफुल लग रहा है। देर होने से पहले यहाँ नीचे आ गए फाइनली। चलो ले सलून। भाई धूम वाली फीलिंग आ रही है। जॉन अब्राहम था ना आया, उस समय ऐसे ही ऑफ रोड पे निकलता है थोड़ा बहुत, तो उसमें ऐसे कट कट की आवाज़ आती है टायरों की। क्या ब्यूटीफुल लग रहा, सेटिस्फैक्टरी लगी यार मुझे ना ये ऑक्सिलरी लाइट्स। ठीक है देखो ना इतना बढ़िया आ रहा है, सब दिख रहा है, मज़ा आ रहा है यार, अलग एडवेंचर है। विनायक फॉरेस्ट रेस्ट हाउस 200 मीटर पे ऑलमोस्ट नीचे आ गया हम। और ये देखो रोड पे वो काई जमी हुई है, रोड के बिल्कुल बीच में, क्योंकि यहाँ जाता थोड़ी है कोई, तो काई ही जम गई है यहाँ पे। द रोड लेस ट्रैवल्ड। ये हमारी जनता। चलो भाई आज बन गई है सारी ट्राइसेप और सारे शोल्डर पुल्डर। तो भाई अभी हम लोग वापस अपने होटल आ गए हैं। बहुत थके हैं यार, थके हुए इन सेंस होता है, टायर्ड है बिकॉज भूख लग रही है। सुबह का सिर्फ ब्रेकफास्ट करा हुआ है, वो भी होटल पे ही करा हुआ। तो अब करके जल्दी से खा पी के अपना रूम में सेटल डाउन होंगे, कल की निकलने की तैयारी करेंगे। देखो कितनी बारिश हो रही है, और ये जस्ट अभी मतलब ड्रिजलिंग हो रही थी, बट जो हाई बारिश हुई है, बहुत सारी बारिश हुई है, जस्ट अभी शुरू हुई है। तो हम बहुत मस्त बच के आए हैं, बस जस्ट बच के आए हैं हम। ऑल डन, और अब हम इस व्लॉग को यहीं ख़त्म करेंगे। लेट्स कॉल इट अ डे। बाय बाय। मैंने कहा व्लॉग एंड करेंगे, दोबारा करना। बाय बाय। घर जाओ अपने।
और वापस मत आना यार। बाय, सी यू गाइस इन द नेक्स्ट व्लॉग, टेक केयर, until then वीडियो take care, देखी ना तुमने अगर until then take care, see you and have fun। हमने तो बहुत करा यार। आई होप ये व्लॉग अच्छा लगा आप लोगों को। सो बाय बाय, टेक केयर।